हाय फ्रेंड्स, मैं दृष्टि। कैसे हो आप सब? आई होप एकदम मजे में होगे। मैं आप सबका वेलकम करती हूँ टेक विद दृष्टि इस यूट्यूब चैनल पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर लेना, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना, और अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ऑल पे सेट जरूर कर लेना, जिससे इस चैनल पर अपलोड होने वाली हर वो न्यू अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आज की जो वीडियो है वो भी एक इंटरेस्टिंग से एनवीडीए एड ऑन के बारे में है। आज मैं आपको नेविगेशन साउंड इफेक्ट्स इस एनवीडीए एड ऑन के बारे में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये एड ऑन का काम क्या है। वैसे तो ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, तो आप नाम सुनने से ही समझ गए होंगे कि ये कुछ साउंड से रिलेटेड है। अगर मेरी तरह आपको भी अलग अलग साउंड सुनना पसंद है तो ये एड ऑन आपके लिए है। इस एड ऑन को यूज करने से होगा क्या कि जैसे आप नेविगेट करोगे या फिर जैसे ही आप कुछ टाइप करोगे, एनवीडीए जब आप यूज कर रहे होगे तब आप नेविगेट करोगे, टाइप करोगे, तो आपको ना अलग अलग साउंड्स सुनाई देंगे। और अगर आप चाहो तो आप उन साउंड्स को कस्टमाइज भी कर सकते हो। तो ये एड ऑन को कैसे डाउनलोड करना है और उसको कैसे यूज करना है यही मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं इंसर्ट एन प्रेस करके एनवीडीए मेन्यू में जा रही हूँ। NVDA menu. डाउन एरो प्रेस करूंगी, टूल सब मेन्यू में जाऊंगी। Preferences submenu P. Tool submenu T. अब आपको तो पता ही है सब मेन्यू है, तो मैं राइट एरो की प्रेस कर रही हूँ यहाँ पे। View log L. फिर से डाउन एरो। Speech viewer S. Braille viewer B. Add-on store A. अब मैं एड ऑन स्टोर पे एंटर प्रेस करूंगी जिसका शॉर्टकट है ए। Add-on store warning dialog. Add-ons are created by the NVDA community and are not vetted by NVAccess. NVAccess cannot be held responsible for add-on behavior. The functionality of add-ons is unrestricted and can include accessing your personal data or even the entire system. Don't show this message again. Checkbox not checked. Alt plus D. ये एक वार्निंग है जो आपको दी गई है, तो इसको ध्यान से सुन लेना। अभी मैं टैब प्रेस करूंगी। OK button Alt plus O. यहाँ मैं एंटर प्रेस कर दूँ। Add-on store installed add-ons. All dialog ask chat GP. यहाँ पे एड ऑन स्टोर ओपन हो चुका है, तो यहाँ पे अभी फिलहाल जो है वो इंस्टॉल्ड एड ऑन सिलेक्टेड है। यहाँ पे मैंने जो भी एड ऑन इंस्टॉल कर रखे हैं उनकी लिस्ट शो कर रही है। पर मुझे अलग अलग टैब्स के बीच में स्विच करना है, तो अलग अलग टैब्स के बीच में स्विच करने की जो कमांड है वो है कंट्रोल टैब। Tab control panel. मैं और एक बार कंट्रोल टैब प्रेस करूंगी Available add-ons tab selected. तो मुझे अवेलेबल एड ऑन्स ये वाला टैब सिलेक्ट कर लेना होगा। अब ये सिलेक्ट हो चुका है, मैं टैब की प्रेस करूंगी यहाँ पे। Channel combo box stable collapsed Alt plus N. और एक बार टैब। Including compatible add-ons checkbox not checked Alt plus I. और एक बार टैब। Search edit Alt plus S blank. यहाँ पे आप चाहो तो आप सर्च भी कर सकते हो। अभी और एक बार टैब प्रेस करूंगी। Available add-ons list ask chat GPT available version 0.10 channel stable publisher Satoshi Suzuki status enabled 10 of 155. तो यहाँ पे आपको जो भी एड ऑन्स अवेलेबल है उन सबकी लिस्ट दी गई है। तो 155 के अराउंड एड ऑन्स अवेलेबल है। आप चाहो तो अप डाउन एरो की से नेविगेट कर सकते हो, बट मैं फर्स्ट लेटर नेविगेशन यूज करूंगी। N. Now available version 2000 N. Navigation sound effects available version 1.5.0 channel stable publisher Ahmet Sami status available 71 of 155. तो यही वो एड ऑन है जो मुझे इंस्टॉल करना है। तो मैं अभी टैब प्रेस कर रही हूँ यहाँ पे। Description edit read only multi-line providing navigation sounds and keyboard typing sounds. You can hear different sounds based on the role/state of the elements you interact with. Also allow you to play different keyboard sounds as you type with the ability to customize everything. तो ये इसका डिस्क्रिप्शन था जो कि मैंने आपको सुना दिया। अभी मैं टैब प्रेस करूंगी Actions button Alt plus C. तो ये एक्शंस बटन है, यहाँ मैं एंटर प्रेस कर रही हूँ। Context menu. तो एक कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे मैं डाउन एरो प्रेस करूंगी और आपको अलग अलग ऑप्शंस बता देती हूँ। Install I. एक है इंस्टॉल। Hamapajem. मैंने डाउन एरो प्रेस किया, होम पेज। यहाँ पे आप इसके होम पेज पे विजिट कर सकते हो और इसके बारे में और एडिशनल इंफॉर्मेशन ले सकते हो। License L.
यहाँ पे आप इसका लाइसेंस चेक कर सकते हो Source code C. और आप इसका सोर्स कोड भी चेक कर सकते हो। मैं सिर्फ डाउन एरो की से नेविगेट कर रही हूँ। Install I. तो फिलहाल मैं इस एड ऑन को इंस्टॉल करती हूँ। Add-on store available add-ons. Stable dialog navigation sound effects. Actions button Alt plus C. तो मैंने इंस्टॉल आई पर एंटर प्रेस कर लिया था। अभी थोड़ा सा वेट कर लेना होगा जब तक ये एड ऑन जो है वो डाउनलोड और इंस्टॉल हो जाए तब तक। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना। Add-on installation dialog install. Add-on store restart NVDA dialog changes were made to add-ons. You must restart NVDA for these changes to take effect. Would you like to restart now? Yes button Alt plus Y. तो यहाँ पे एड ऑन जो है वो सक्सेसफुली डाउनलोड इंस्टॉल हो चुका है, बस एनवीडीए को रीस्टार्ट करने की ज़रूरत है। या तो आप चाहो तो ऑल्ट वाई प्रेस कर सकते हो, या तो फिलहाल मेरा फोकस यस बटन पे ही है तो मैं एंटर प्रेस करूंगी यहाँ पे। Zoom window. Loading NVDA. Please wait. Zoom. तो अभी अभी ये एड ऑन इंस्टॉल हो चुका है। अभी ना मैं आपको नेविगेट करके दिखाती हूँ और आप अलग अलग साउंड सुनना। E. Folder view. Zoom 7 of 9. टैब प्रेस करूंगी। Pane dragging. Widgets 82 degrees F smoke. Start not pressed. Search not search. Task view not Microsoft. Show. Folder view. Zoom 7 of 9. अब मैं स्टार्ट मेन्यू में जा रही हूँ और वर्ड टाइप करूंगी और एक नया वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन करूंगी और आपको कुछ टाइप करके दिखाती हूँ। नेविगेशन साउंड्स तो थोड़े थोड़े आपने सुन लिए, बट जब आप टाइप करोगे तब कैसा साउंड आता है। Start search. Search W. Word app. Press W. Word home. New one of two. Page 1 section 1 blank. Restore R. Egg document 1 Word. Page 1 section 1 blank. Page 1 section 1 blank. मैंने कुछ नहीं किया था, सिर्फ स्टार्ट मेन्यू में डब्ल्यू टाइप किया था तो वर्ड आया था, मैंने एंटर प्रेस किया था तो मेरा ब्लैंक वर्ड डॉक्यूमेंट ओपन हो चुका था। अभी मैं आपको टाइप करके बताती हूँ। H I space S Gies comma E O well 2 E Tech I with space R Drishti O U T U E YouTube C A N E L channel dot तो ऐसे आप टाइप करोगे तो अलग अलग साउंड आपको सुनाई देंगे। अभी मैं इसे डोंट सेव करती हूँ। Save your changes to this file. Save as type Word document. Choose a location. More options. Save Alt plus S. Don't save Alt plus N. Document 1 Word. Folder view. Zoom 7 of 9. तो ऐसे आप साउंड सुन सकते हो। अगर आप चाहते हो कि ये एड ऑन आपके पास इंस्टॉल तो है, लेकिन इस वक्त आप ये सारी साउंड्स को नहीं सुनना चाहते हो, टेम्परेरीली आप उसको बंद करना चाहते हो, तो उसका जो शॉर्टकट है वो है इंसर्ट प्लस ऑल्ट प्लस एन। तो मैं आपको सुना देती हूँ। Disable navigation sounds. तो इसने कहा डिसेबल नेविगेशन साउंड्स। अभी मैं कुछ भी प्रेस करूंगी तो कोई साउंड नहीं Learn सुनाई about this देगा। picture 9 of 9. देखो, Recycle bin 1 of 9. ये एक्चुअली टॉगल कमांड है। Enable navigation sounds. मैंने इसको वापस प्रेस किया तो नेविगेशन साउंड्स इनेबल हो गए। Learn about this picture 9 of 9. Zoom row. Screen sharing. Screen sharing meeting controls. तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और ये एड ऑन इंटरेस्टिंग लगा होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको कुछ फीडबैक्स है और कुछ सजेशंस है तो वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। मैं आपसे जल्दी ही मिलूंगी किसी न्यू वीडियो में किसी न्यू टॉपिक के साथ। टिल देन टेक केयर, हैव अ नाइस डे, बाय।